विजय एंड भानु आई नो रौनक रावत वेर आर यू फ्रॉम क्विकली क्विकली गिव मी योर इंट्रोडक्शंस क्विकली आई कैन सी स्नेहा विजय फर्स्ट स्नेहा विजय विच क्लास मैम फ्रॉम थर्ड क्लास सी एस के एम यस दिल्ली ओके भानु इज फ्रॉम दिल्ली आई नो रौनक रावत यस मैम विच क्लास वेर मैम आई एम फ्रॉम फिफ्थ क्लास एंड विच स्कूल मैम लिटिल फेरी पब्लिक स्कूल वेर मैम हडसन लेन वाह किंग्सवे कैंप हडसन लेन अरे वाह और प्रिया राठौर फ्रॉम गुजरात एंड इन क्लास 10 ब्रिलियंट वी हैव गॉट ब्रिलियंट कलेक्शन ऑफ चिल्ड्रन टुडे बहुत मजा आएगा ओके आकांक्षा कुमारी या बिग स्माइल्स ऑन योर फेसेस दिस इज अ क्लब रिमेम्बर इट्स नॉट अ क्लास ओके सो बस ये है कि जब मैम बोलेंगी तब हमें थोड़ा सा कहना है बाकी वी कैन इंटरैक्ट एंड हैव फन ओके So this is okay, you have to ask her questions. ठीक है? नहीं तो मजा नहीं आएगा. It has to be a very interactive session. मेरे को तो इतने सारे questions हैं दिमाग में कि मैं. Can you repeat? I'm saying that you have to ask her questions and put a big smile on your face. ये हमारे Mint Club का rule है. You can't do this. You have to be like this. Okay? Okay. Just enjoy the session. Okay? So Akanksha Kumari, sorry. Akanksha Kumari, which school, beta? Stella Maris Convent School in okay. Sultanpur. From? Sultanpur? Yes, ma'am. Wow, look at this. And Galaxy A20. I don't know your name. I'll call you Galaxy. Unmute yourself, beta. Unmute yourself. Bhumika? So many children. Yes, ma'am. Monica, yeah, come on. Which class and which city? Ma'am, Sultanpur. Sultanpur. Oh, bade sare hai Sultanpur se. Very good. And Galaxy A20 is also from Sultanpur? Ma'am, Galaxy A20 is from Sultanpur. Okay. I am from Gurugram. Okay, Gurugram. Okay, I'm sorry. I'm mixed up. Okay. There is Dhruv. There is Shaurya Rawat. Shaurya Rawat, aap kahan se hain? Ma'am, I am from CSKM. Wow, this is in Delhi. Nora, I know. Nora, to I know her very well. Tanishka Singh. Biko, aisa, yes, ma'am. Attendance wali feeling to nahi aa rahi. I'm just asking your names, okay? No, ma'am. And I have to know you all, na? Kahan se ho, beta? Ma'am, I am from Sultanpur. I study in Stella Maris Convent School and I am in fifth class. Whoa, cool. Pratham, I know, very regular. Yeah, from Mumbai. So we have Sultanpur, we have Mumbai, we have Gurugram, Delhi. Or Prisha. Prisha. Oh, hi, Stuti. Hi, ma'am. Pure country se log aa rahe hai, see? Hai na? Okay, so Prisha. Yes, ma'am. Aji, kaun si class mein, kahan pe, kidhar se? Ma'am, I am in 7th class and I am from Gurugram. Gurugram, okay. So good. And Vishwadeep Datta. Yeah. Yes, ma'am. I am from Gurugram, Bluebells Model School. Very nice. Rahil Bhagat. Yes, hello. My name is Rahil and I am from Mumbai. Kapol Vidyanidhi International School. Cool. Which school? I didn't get you, sorry. Kapol Vidyanidhi International School. Very nice. Divanshi. Stuti, yes, ma'am. Stuti, I already know she's from Indore and she's from Sikka School. I can introduce her. Or I am from Gurugram Blue Bills Model School, wow, class cool, 8. Cool. Arunima, I know, but still, if you want to, yeah. So she's. I'm from Delhi and I study in the Mothers International School. Yeah. Okay. Navya Gupta, I can't see you. Shivika. Shivika also is our classmate, right? Yeah, Arunima. Mothers International Delhi. I'll introduce you. Bhanu or sab log. Hi, hi. Bhanu, mask kyun pehna hua hai? And that too, virtual mask. is it nice to connect with people from all over India? Hmm?
See, there is someone joining from Leh also, I think. A nice national club we are having. So many people you will get to know. नहीं तो हमारे स्कूल की क्लासेस चलती रहती है हमेशा, है ना? ओके, सो स्टिल पीपल एंटरिंग. ओके चिल्ड्रन, सो यू हैव एनी क्लू व्हाट वी आर गोइंग टू डू? व्हाट इज दिस मिंट क्लब? ओके, आई विल जस्ट इंट्रोड्यूस माय सेल्फ. अबाउट मीट एंड इंटरैक्ट. वाओ कूल, हु वाज दिस? स्तुति. Okay, so this is a meet and interact club in which, you know, we'll meet people from diverse backgrounds, and this is powered by an organization called Ignited Minds, of which I am the co-founder. I'm Malshri. You can call me kuch bhi, didi, ma'am, auntie, whatever you feel like. Okay, no problem. Malu bhi bol sakte ho, wo bhi chalega. That's a short form. Okay, so now just your buddy, right? ओके, नाउ यू जस्ट टेल मी वन थिंग. हमने पता है अभी तक में ये छठा सेशन है हमारा, और हम इंडिया के यंगेस्ट साइंटिस्ट, यंगेस्ट आर्कियोलॉजिस्ट, और हम ले घूम चुके हैं, लद्दाख घूम चुके हैं, और कहाँ जा चुके हैं हम? एनीवन? भानु, अरुण, अंटार्कटिका. वी एक्चुअली सॉ, यू नो, दिस गर्ल, the youngest Indian girl who had visited Antarctica. And what else? Abhi last jo humne kiya tha, wo pani wala. You know, saving water and all. That was another... water footprint. Yeah, water footprint we had done. So that was from Terry. Someone had come from Terry to tell us stories about water, how we can recycle. Aur aaj jo... And about Terry was mentioned in the Antarctica. The Antarctica. Continuation tha. Aur... जो हमने मतलब हमने एंटार्क्टिका में देखा कि शी हैड गॉन ऑन एन एक्सपेडिशन, ओके, एंड इट वाज सच अ डिफिकल्ट वन. सो दिस इज गोइंग टू बी अ रियल, बिकॉज़ जस्ट अ मिनट, आई विल एडमिट स्टैंजन इज ट्राइंग टू. ओके, सो यू नो व्हाट, दिस लेडी हु इज मिस तुलिका रानी, शी इज अ स्क्वाड्रन लीडर एंड एन एक्स स्क्वाड्रन लीडर. And she has done amazing adventures on mountaineering, trekking. Matlab unka shauk hi yahi hai ki wo mountaineering pe jaye. So who all wants to be, you know, trekking? Mujhe to bahut shauk hai. I think I would love to, or especially after the lockdown, it's such a boring life, you know, aisa lag raha bhag jao. I have been trekking. And everyone feels like running away. I'm staying in a mountain area right now. Wow, who's this? Please name. Shivika. And actually, my dad is in SSB, so I see guns and all these things. You're lucky, no? Lockdown mein wahan pe chale gaye, aaram se online classes ho rahi hai, lucky. Ma'am, it's nice. My village is, sorry? My village is also in mountaining area. You know where I belong? I belong to the hottest part of the country, that is Rajasthan, Jodhpur. So, hum to wahan fas hi jayenge, abhi to Delhi theek hai. So, it's like, you know, so mountaineering is one thing we would love to do. But uske liye na bahut, matlab if you really want to climb hills and actually mountains, you need a lot of physical fitness. Bahut zabardast tarike ki hai ki nahi? Aapko kya lagta hai na? Matlab ek, yes, the calf muscles should be strong. On trekking karke aa gaye, aur nahi to matlab actually you have to climb Mount Everest. She's climbed Mount Everest. Okay, she's climbed a mountain called, it is the highest mountain in Asia, which is in Iran, and this is called Mount Damavand, and ye volcanic mountain hai. Okay, so I'll just share. I think everyone's joined now. Some of the children I think will have not introduced themselves, to hum last mein rakhe unka introduction. Koi koi jo bata do mujhe, kisi ka haath, kisi ko main pehchani nahi hu. To some people are entering. Okay, share my, okay, Yashi Dave, yeah. Yashi, come on, unmute yourself. Yes, ma'am. Where are you from? Ma'am, Gujarat. I study in Sorry? Class. Ma'am, I'm from Gujarat. Yeah. I study in VNC school. So nice. So nice, so nice.
So nice. And I can see Jide Angmo. Who is this? Can I request you to switch on your video? Pratham, yes, you want to say something? Okay. Meenakshi Dua. Yes, ma'am. Meenakshi Dua. I would like to just let me know, like, where are you from? Ma'am, I stay only here in Gurgaon only. Okay. Ma'am, she's my classmate. So nice. All of you joined together. See, you formed a nice club. Mint entered the... Okay. Okay. So can we start sharing the screen now? I'll just show you how hard Mount Everest climb is. Okay. I'll just show you. Matlab, itna tough hai. Just a minute. Ma'am, because of the atmospheric pressure. Yeah, I was going to ask you, because of what, Bita? Atmospheric pressure. Because there's an issue of oxygen, Hana? Yes, ma'am. See, I hope you can see my screen. Yes, we can. Wait a minute, I need to admit a few people. Enough. I can't. Okay, let me start. You haven't shared the sound. Yes, ma'am. We can see it. Oh. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you. Why is it going blank, bhai? Blank ho raha hai na screen? Yeah, my mouse screen is black. Yeah, what happened? Yeah, I think it's going to start now. Yeah, I think there is some instability. Na, 1 minute, ruk jao. Sorry, ma'am, for late joining. Actually, I was not able to. That's okay. That keeps happening. Dekho, mera bhi net nahi chal raha hai. That's okay. See, the okay, tell me, why do you think, oh yeah, so it's begun. Mom, please share the computer. Ma'am, the voice is not coming. Not too clear? There's no voice actually. Only a background music. Ma'am, could you please share the computer sound? I already have. It's like a muted video. Is it looking like a mute? Okay, just read. So I'll just ask you, kya kya dekha tum logon ne, okay? Okay, so why do you think now that climbing a mountain or a biggest, highest mountain on this earth is so hard? Jaldi jaldi batao. Aise bolte raho yaar. Club hai. Limited oxygen. Can you replay the video? Replay the video. I'll send you the links, beta. Don't worry. Okay. I think you can think logically. Due to the heat. Aap batao mujhe, it has a lot of height. There would be too much wind. Okay. Or obviously. Due to the heat as well. Heat, yes. There is sun glare also. Bahut zyada snow ka glare aata hai. Ma'am, I think because we face lack of oxygen, yes. As we go higher, oxygen becomes thinner. Saas lene mein problem hai. Anyone who's been to Ladakh or Leh, or is from Leh or Ladakh? Anyone? I am, ma'am, my villagers are from Uttarakhand. Wow. So, yaar, wahan pe jaise na zyada, yahan pe ground pe bhag daur kar lo chalta hai. Par hills mein karo to ekdam se breathlessness ho jati hai, hai na?
मैम जैसे कि हम जब भी ट्रैकिंग पे जाते हैं ऊपर, हमें ऊपर जाना पड़ता है, तो हमें एक अपने साथ लकड़ी सपोर्ट के लिए लेनी पड़ती है। और सपोर्ट के अलावा ना मुझे ऐसा लगता है कि स्नो में तो चलना और भी मुश्किल है, यू नो इट बिकम्स सो हैवी एंड यू आर सो लोडेड और इतना। यस मैम, बीच ट्रिप देयर। सो Just imagine that you know that squadron leader. Ma'am, that's why we wear warm clothes. Warm clothes, yes. And she has done 23 expeditions like this. I'll just share some. Damavand ka ek mere paas wo hai. Damavand is in Iran. Okay, this is a volcanic mountain. Although it is active, it is not erupting. Okay. Just story before she joins. Okay, she's just joining in a while. She has some internet connection. This is a story about an adventure of a father and a son. Ma'am, the video is paused. Ma'am, we can hear the video is audible, but we can't see. The highest mountain in the Middle East, Mount Damavand. Ma'am, the screen has paused. Okay, ma'am, we can't see the video, but we can hear the video. You can't hear it. We can hear it. Usme thoda dark hi hai beta. It is a little, you know. No, there. We can only see the page where you have all the. Like the screen is like the Word document where you're clicking. Yeah, we can see the Word document, and we cannot see the video. Okay, you just forget it. You just search Mount Damavand. और तुम्हें पता चलेगा कि ये ईरान का सबसे ऊंचा माउंटेन है एंड इट इज वॉल्केनिक, इट हैज लॉट ऑफ गीजर्स, यू नो व्हाट गीजर्स आर? यस मैम, दैट हॉट स्प्रिंग्स। हॉट स्प्रिंग्स जो होते हैं, एकदम गरम गरम पानी निकलता है वहां से और वो अंदर से स्टीमिंग हॉट है, इतनी गर्मी होती है एंड इट इज रियली हार्ड टू क्लाइंब एंड इट इज वेरी रॉकी ऑल्सो। ओके, सो आई एम जस्ट कॉलिंग हर अप, आई हैव टू मेनी चिल्ड्रन टुडे. That's really good, but okay. Can I? You know, she is also a TEDx speaker. She's a motivational speaker. अच्छा मुझे एक बात बताओ. मैं randomly सबसे पूछ रही हूँ. देखो, मैं जब छोटी थी ना, मुझे तो मेरी टीचर से बहुत डर लगता था. सच बताऊँ, है ना? मतलब अपना अपना डर बताने वाली बात है. मैं बता रही हूँ कि मेरे को जब एग्जाम पेपर, एग्जाम तो दे दिया, उससे पहले तो जो डर लगता था वो लगता था, है ना? एग्जाम में जब वो पेपर मिल रहा होता है ना, आंसर शीट, तब तो मुझे लगता था कि मैं चेयर के नीचे ही छुप जाऊं. मतलब मुझे लगता था मैं भाग ही जाऊं कहीं पे, इतना डर लगता था. तुम लोग को किससे डर लगता है? Anyone? Come on. रिजल्ट वाले दिन तो बहुत ही डर लगता है कि अब तो बस चलो. आई एम नॉट अफ्रेड ऑफ रिजल्ट, आई गॉट 100%. दैट्स वेरी नाइस, दैट्स रियली नाइस, बट आई वाज नॉट वन ऑफ देम, यू नो. कभी कभी कम आते थे मेरे. I was scared of my mother and my child is scared of me. She's right there on that screen and she's also scared of me at times. Okay, I can become very monster. और बताओ किससे डर लगता है? अंदर I'm scared of zombies. They're not real, but I'm a little bit scared that if they will come, I'm not a little bit scared. It goes in my mind. I'm scared of my different moments. I'm scared of different things. Different things. Tell me about different. Ma'am, I'm scared of cockroaches, especially. Ah, that's creepy. Cockroaches. That's funny. I'm scared of horror movies. I'm scared of a lot of things. When the teacher is scolding you, you're scared of your teacher. Or if your parents are scolding you, you're scared of your parents. Ah. If you see something creepy and wiggly, you start screaming. So you're scared of that also. So there are many things I'm scared of. I mean, ye to wale dar to normal hai. Matlab mere ko na, when I used to climb too high, mujhe जब बहुत हाइट पे भी चले जाते तब भी डर लगता है. किसी को ऐसा है? Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. I don't have. Ma'am, scared of heights. Ma'am, जब ma'am हम उत्तराखंड पहाड़ों पे थे तब ma'am डर लग रहा था कि गाड़ी नीचे ना गिर जाए. ma'am, मेरा विलेज उत्तराखंड में, तो मैं वहाँ पे. So what do you do when you're scared? Close your eyes. Do the thing. I just do the thing.
Ma'am, close your eyes. Sometimes. You know? And you know, I used to be scared when my teacher used to ask me, come on, tell me this answer. I said, wala, na? You tell me. Yes. और अभी भी तो ऐसे ही करते हैं ना शैतानी, थोड़ा सा कैमरा ऊपर नीचे कर लेते हैं, आंसर नहीं आता मैम को नहीं दिखा, छुपा लेते हैं कैमरा. So, okay, so you have to, I'll give you 2 minutes in which you will have to write your name in the chat and what you are scared of, okay? She's going to solve the problems now. Okay, she's going to come, I'm going to call her, I'm going to video off kar rahi, fatafat chat pe likhna shuru karo. Or it's okay. I'm scared of everything actually. Just write down. Come on, who's going to come? Just write, I'm scared of. Cockroaches, lizards, ghosts, horror movies. Okay. So she has joined. Afraid of dark. You're afraid of dark. Most of us are afraid of dark. Yeah. So, okay, now our guest is enter and she's joining. And I think you can be seeing her, like, I'm not able to see her right now. Ma'am, are you there? Hello, Tulika, yes, ma'am. Good evening. Ma'am, I can't see. So, ma'am, I'm calling you to me. And 6 seconds to baat chal lenge, main paise to nahi kate. Hello. Please mute your. Ek bar hi kar do Tulika ma'am ko mujhe. Yes, can you see me? Children, can you see me? Yes, you visible. Yes, ma'am. Ma'am, we can see you. All right. I think the kids can see me. Yeah, I can see you too, ma'am. Now. Hi, ma'am. Hello. Good evening, ma'am. Good evening. Hello, ma'am. Good evening. Good evening, ma'am. Hello, ma'am. Good evening. Good evening to all of you. Hello, ma'am. Good evening. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. They're so keen to meet you. Ab kya kare, ma'am ko salute kare pehle. Let's salute her. Look at that. Jahan. Ma'am, can you tell us what is it like to win flying a plane? So nice. No, wait, you need to wait. Because she's going to be an Air Force pilot. I want wow, to that's great. My brother wants to join Navy. Okay, look at them. They're so excited. So that's really good. Yeah. We'll just start with, we've saluted her. And now I've already told you that she's served in Indian Air Force for 10 years. And she has trained around like hundreds of military people. And she has done 23 mountaineering expeditions all over the world, India, Bhutan, Nepal, you name it, and she has done it. Okay. And she's a TEDx speaker. She's also an author and a motivational speaker. So, kabhi dar lage na, to ma'am ka koi video dekh lena. She's on YouTube also now. Okay. So, we'll ask her, ma'am. Right. So, ma'am, ek to mujhe aap pehle, sabse pehle, main 3 questions puchungi. Then you can tell your story. And मैं पहले आपसे ये पूछूंगी, एज अ किड व्हेन यू वर इन स्कूल आप कैसे थे, मतलब यू वर लाइक इंट्रोवर्ट और यू नो लाइक बोर थे या डरते थे, यू नो व्हाट काइंड ऑफ पर्सन वर यू? एज अ किड मैं काफी बोल्ड हुआ करती थी. ओके ओके. हालांकि मेरे अंदर ना दोनों चीजें थी, जैसे काफी सारे बच्चे यहाँ पे देखते होंगे, कुछ बच्चों को बहुत ज्यादा बात करना पसंद आता है अपने फ्रेंड से,
तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता था. यस मैम आई आल्सो यस मैम यस मैम आई आल्सो लाइक दैट यस मैम आई आल्सो लाइक दैट बेटा मैं तो बिल्कुल नहीं आई कैन टेल यू वन थिंग कि मैं बहुत सारे बच्चे ना बचपन में बिल्कुल नहीं बोलते हैं और बड़े होके बहुत चटर चटर करते हैं मेरे जैसे. होता क्या था मेरे अंदर दोनों चीजें थी. मैं सुबह सुबह उठ के अपने घर की छत पे चली जाती थी और सनराइज देखती थी. आप लोगों में से जो भी बच्चा सुबह जल्दी नहीं उठता है मैं आपसे कहूंगी एक दिन के लिए आप सुबह उठना और सनराइज देखना. बहुत अच्छा लगता है सनराइज देखना. और शाम को हाँ और शाम को भी जाके हम आपस में बातें भी करेंगे. ऐसा नहीं है कि मैं ही बोलूंगी, आप लोग भी बोलेंगे. ठीक है, तो जब मैं सुबह उठती थी तो मैं सनराइज देखती थी और शाम को मैं हमेशा जाके सनसेट देखती थी. इन दो टाइम्स पे मैं बिल्कुल चुप और अकेले हुआ करती थी और अपने आसपास की जो चीजें हैं, नेचर है, उसको बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करती थी. बाकी दिन में जब हम स्कूल जाते थे तो स्कूल जाते ही फिर हम चैटर बॉक्स बन जाते थे. तो फिर हम अपने दोस्तों के साथ एक सर्कल बना के बैठ जाते थे और सर्कल में बीच में मैं होती थी और जो भी चीज मैंने पढ़ी होती थी, जैसे कोई कहानी पढ़ी है या कोई न्यूज मैंने सुना है तो या फिर कोई आइडिया मेरे दिमाग में आया है तो उस पे हम बात करते थे. फिर तो गॉसिप नहीं करते थे, कुछ अच्छी चीजों पे बात करते थे, डिस्कस करते थे. हाँ डिस्कस करते थे. और वो आपको भी करना चाहिए. जो भी चीजें आपने पढ़ी है, सुनी है, दुनिया में आसपास क्या हो रहा है, किसी महान इंसान के बारे में पढ़ो कभी कभी और देखो कि उन्होंने अपनी जिंदगी में क्या किया. बचपन में आप थोड़े से शैतान थे, बोल्ड भी थे और नेचर से क्लोज थे बेसिकली. तो मैम एक और चीज आपसे पूछना चाहूंगी कि आप इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करने के लिए मोटिवेशन कहाँ से मिला, मतलब हाउ डिड यू थिंक दैट यू वांट टू ज्वाइन इंडियन एयरफोर्स. मुझे बेसिकली आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करने थे तो मुझे लगता था कि जैसे यूनिफॉर्म पहनते हैं तो बहुत अथॉरिटी होती है ना, इट इज वेरी अट्रैक्टिव. यूनिफॉर्म का एक चार्म था हमेशा. जो भी लोग आप जैसे देखते होंगे यूनिफॉर्म पहन के, चाहे वो विमेन ऑफिसर्स हों, मेल ऑफिसर्स हों, बहुत स्मार्ट लगते हैं, एकदम से डायनेमिक लगते हैं, एनर्जी से भरे हुए होते हैं ना, और आपको लगता है करेजियस है, बहादुर हैं बहुत ज्यादा. वो सारी चीजें मुझे बहुत अट्रैक्ट करती थी और मुझे लगता था कि मेरी पर्सनालिटी बिल्कुल वैसे ही है. क्योंकि एक बच्चे के रूप में भी अगर कोई गलत काम हो रहा होता था तो अपने क्लास में सबसे पहले बोलने वाली मैं होती थी. कोई बोले या नहीं बोले, आई वुड गो एंड स्पीक इट आउट. तो वैसे मुझे लगता था कि फौज में भी ऐसा ही है. और टीम में काम करना बहुत बड़ी चीज होती है. तो जैसे हमें स्कूल में सिखाया जाता है कि हम टीम बना के, आप लोग डांस करते होंगे कभी स्टेज पे या कभी कोई प्ले करते होंगे ग्रुप बना के, वो सारी एक्टिविटीज छोटे लेवल पे स्कूल में होती है और बड़े लेवल पे फौज में बहुत ज्यादा होती है. ऑब्वियसली इट्स ऑल टीम वर्क, उसके बिना तो चलता ही नहीं है. मैम एक और चीज, लास्ट क्वेश्चन, फिर आप एक अपनी एडवेंचर स्टोरी सुनाना हमें. ये क्वेश्चन है कि माउंटेनियरिंग से फैसिनेशन आपको कब हुआ और कैसे हुआ? देखिए मुझे नेचर तो हमेशा से पसंद थी. तो जैसे मैं देखा करती थी पेड़ पौधे, फूल, तितलियां, ये सब मुझे बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करते थे. ये हमेशा से मेरे दोस्त थे. तो बच्चों आपके पास भी लाइफ में कभी कोई दोस्त हो या ना हो, हो सकता है कि आपके पेरेंट का कभी ट्रांसफर हो जाए, आपको किसी दूसरे शहर में जाना पड़े, है ना, हो सकता है कि आपका स्कूल चेंज हो जाए तो जो आपके पहले फ्रेंड्स थे वो आपके साथ ना रह पाए. तो बड़े हो जाओगे आप फिर और कहीं और पढ़ने भी चले जा सकते हो. तो हो सकता है कि इंसान जो आपके दोस्त होते हैं वो हमेशा आपके साथ ना रह पाए, लेकिन नेचर आपके साथ हमेशा रहेगी. कहीं ना कहीं फूल, पेड़, पौधे, पत्तियां, ये हमेशा आपके साथ रहेंगे. आप इनको देखने की कोशिश करें, इनसे बात करने की कोशिश करें, देखिए कि किस तरह से कभी कभी जब ऑटम आता है, जब बहुत ठंड भी हो जाती है तो पत्तियां गिर जाती हैं, लेकिन जब फिर से स्प्रिंग आता है, मार्च अप्रैल आता है, फिर से सारी पत्तियां आ जाती हैं, फिर से फूल आ जाते हैं.
तो इसी तरह से जिंदगी में भी होता है, कभी आप दुखी होंगे ऑटम की तरह और कभी आप फिर से खुश हो जाएंगे स्प्रिंग की तरह। तो ये नेचर से तो मेरा पहले से ही एफिनिटी थी, और जब मैं बड़ी हुई फिर मैं फौज में भी मैंने ज्वाइन किया, उसके बाद मुझे अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं एडवेंचर स्पोर्ट्स की तरफ जाऊं। तो मुझे लगता था कि मैं क्योंकि नेचर के बीच में वुड्स में पहाड़ों में चलने का मौका मिलेगा, ज्यादा करीब रहेंगे नेचर के, इसलिए फिर माउंटेनियरिंग की तरफ रुझान हो गया। तो मैम जो माउंट एवरेस्ट आपने क्लाइम किया और आपने उसकी स्टोरी बताई थी मुझे कि फर्स्ट उसमें हुआ फिर सेकंड ट्राई में बहुत, वो स्टोरी मुझे बच्चों को इसलिए सुनवानी है क्योंकि आई वांट देम कि कोई बात नहीं मार्क्स कम आ गए कोई बात नहीं, इट इज नॉट द एंड, वी कैन ट्राई अगेन, ओके दैट स्टोरी वी वांट टू हियर। एंड व्हाट चैलेंजेस यू फेस्ड, और आपको सबसे डरावना मोमेंट कौन सा लगा, मतलब उस टाइम लगा कि बस अब खत्म हो गया सब कुछ ऐसा वाला, और आपने वो कैसे टाइड ओवर किया? बहुत सारे क्वेश्चन। क्या हुआ कि जब शुरू में मैंने माउंटेनियरिंग ज्वाइन की तो एयरफोर्स के थ्रू ज्वाइन की, तो फौज में क्या होता है, फौज में अलग से एक एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए डिपार्टमेंट होता है, वो एडवेंचर एक्टिविटीज कंडक्ट कराते रहते हैं और आप वॉलंटियर कर देते हैं उसके लिए, तो आप चले जाइए एडवेंचर एक्टिविटीज में। मैंने भी ऐसे ही वॉलंटियर कर दिया, तो एयरफोर्स की हमारी जो टीम थी 2 साल तक हमारी टीम की ट्रेनिंग कराई गई, एयरफोर्स ने ही कराई, और हम 4 पहाड़ थे हिमालय में चढ़ने की कोशिश हमने की और ट्रेनिंग की उनके ऊपर। फिर बाद में 5वीं एक्सपीडिशन में हम माउंट एवरेस्ट गए 2011 में, 2011। और क्या हुआ कि हमारी पूरी टीम ने इतनी मेहनत की थी, आप लोग भी जैसे पूरे साल मेहनत करते होंगे, तो ऐसे 2 साल मेहनत की, फिर सबको बड़ी एक्सपेक्टेशंस हो गई कि अब तो ये बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, तो पूरी एयरफोर्स पूरा कंट्री हमें देख रहा है, हमें झंडा दे के भेजा था अपना देश का एयरफोर्स का कि जाके आप इसको माउंट एवरेस्ट पे फहरा के आइए। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हम बहुत मेहनत करते हैं उसके बावजूद कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि शायद हमारे एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स नहीं आते हैं, हम जितना चाहते हैं उतना नहीं हो पाता है। तो ऐसे में फिर कुछ लोग भी हमें बोलने लगते हैं कि आपने तो मेहनत नहीं की होगी शायद उतनी, है ना, या फिर हमें खुद को भी बहुत बुरा लगता है कि अब हम क्या करें, ऐसा कैसे हो गया, हम भी खुद शॉक्ड हो जाते हैं। लेकिन वो अंत नहीं है, दैट इज नॉट द एंड, हम अगर एक बार नहीं अच्छा कर पाए हैं तो दूसरी बार फिर से कर सकते हैं, है ना, एक क्लास में अगर अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं तो अगली क्लास में आ सकते हैं। जिंदगी में कभी भी आप ये मत सोचिएगा कि आपने एक बार अच्छा परफॉर्म नहीं किया तो आप गुड फॉर नथिंग हो गए, ऐसा नहीं होता। जैसे आज आप मुझसे बात कर रहे हैं, मैं अपनी कई सारे एक्सपीडिशंस पे टॉप पे नहीं पहुंच पाई, तो कभी उसमें मेरी कमी थी कहीं ना कहीं, कभी उसमें वेदर खराब हो जाता था, कभी उसमें स्नो ब्लिजर्ड आ जाते थे, कभी हवा तेज हो जाती थी, तो ऐसा कुछ ना कुछ होता रहता था। लेकिन सक्सेस का मतलब बच्चों ऐसा नहीं होता कि आप पहली बार में सक्सेसफुल हो जाएं तभी आप एक सक्सेसफुल इंसान बन पाएंगे। आप किसी भी सक्सेसफुल व्यक्ति से बात करेंगे तो वो आपको ये बताएंगे कि वो कितनी बार फेल हुए थे, लेकिन उन्होंने सिर्फ एक चीज नहीं छोड़ी और वो है कोशिश करते रहना और हिम्मत नहीं हारना है, है ना। तो जब पहली बार में क्या हुआ, हम जब चढ़ने गए थे माउंट एवरेस्ट, उस समय हम आधे से ज्यादा चढ़ गए, एंड दैट वाज 22,000 feet, वहां तक चढ़ गए, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ लेकिन कि मेरे हाथों में बहुत ठंड लगने लगी और मैंने बहुत कोशिश की कि मैं अपने हाथों को रगड़ रही थी, वार्म करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कुछ भी काम नहीं आया उस समय पे। तो कभी कभी ऐसी परिस्थितियां बन जाती हैं कि आप कुछ भी कर लीजिए आपका काम नहीं होता है, कई बार आप अटक जाते हैं तो अटक ही जाते हैं। फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे नीचे जाना है वापस, और मेरी एक्सपीडिशन वहां पे खत्म हो गई। मेरी टीम के 20 लोगों में से 7 people क्लाइम्ड सक्सेसफुली। तो उस समय क्या हुआ कि एवरेस्ट एक्सपीडिशन इंडियन एयरफोर्स का तो सक्सेसफुल हो गया, तो अपनी टीम के लिए तो हम बहुत खुश थे। कभी आपके साथ भी ऐसा होगा कि आपने टीम की तरह काम किया होगा, आपके टीम में से कुछ बच्चे बहुत अच्छा कर जाएंगे, सिलेक्ट हो जाएंगे कहीं, और आप नहीं हो पाएंगे, तो आपको अपने दोस्तों के लिए तो अच्छा लगेगा लेकिन अपने लिए आप दुखी हो जाएंगे। तो ऐसा ही मेरे साथ हुआ। फिर मैंने कोशिश क्या की वापस आके, देखिए जब भी आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, आप हमेशा एक काम कीजिएगा, आराम से बैठ के सोचिए कि क्या मैं और अच्छा कर सकती थी या कर सकता था, कहाँ कमी रह गई। कभी भी
कभी भी बच्चों बाहर की चीजों पे आप ब्लेम मत कीजिएगा अपनी फेलियर्स के लिए. जब भी हम फेल होते हैं कहीं ना कहीं अगर हम ऑनेस्टली देखें कहीं ना कहीं हमारे अंदर कमी रहती है ना. हो सकता है हम 1% और ज्यादा करते तो हम और ज्यादा अच्छा कर पाते. तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने आप को बुरा समझने लगे या हम सोचें कि भाई अब हमारे अंदर तो वो चीज है ही नहीं कि हम कर ही नहीं सकते हैं या वी डिड सो बैड नाउ व्हाट माय पेरेंट्स आर गोइंग टू स्कोल्ड मी. ऐसा नहीं है. हो सकता है पेरेंट्स आपको बोलें थोड़ा बहुत क्योंकि उनको भी बुरा लग रहा होगा और आप उनको एक्सपेक्टेशन थी. हो सकता है आपके फ्रेंड्स भी आपको बोलें कि अरे देखो तुम्हारा तो नहीं हुआ. लेकिन ऐसी स्थिति में आपको सिर्फ बैठ के सोचना है कि मेरी कमी कहाँ रही और दोबारा कोशिश करनी है. कभी किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना उस समय, काउंटर आर्ग्यूमेंट नहीं करना उस समय, अपने आप के विषय में बुरा नहीं मानना क्योंकि हर इंसान यहाँ फेल होता है. तो इसलिए फेल होने में कोई बुराई नहीं है. बुराई इसमें है कि अगर आप फेल होने के बाद सब कुछ छोड़ के बैठ जाएं. ठीक है. तो जैसे आप में से काफी सारे बच्चे स्पोर्ट्स में होंगे और स्पोर्ट्स में आपने देखा होगा कि कई क्वार्टर्स होते हैं गेम के. लाइक बैडमिंटन का अगर चल रहा है गेम तो आप एक बार खेलेंगे फिर दोबारा एक दूसरा सेशन आएगा. अगर आप एक सेशन में मान लिया अच्छा नहीं कर पाए, आपका ओपोनेंट ने मार्क स्कोर कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जीतने की अभी लड़ाई में शामिल नहीं है. हो सकता है आप अगले वाले सेशन में और अच्छा परफॉर्म कर दे. तो यही चीज आपको ध्यान में रखनी है. मैम सेकंड टाइम जब आप चढ़े फिर क्या हुआ, मतलब हाउ डिड यू प्रिपेयर योरसेल्फ कि इस बार तो करना ही है ऐसे वाला. हाँ, तो मैंने फिर से प्रिपेरेशन करने का सोच लिया और इस बार जब मैं प्रिपेयर कर रही थी तो मैंने अपनी बॉडी के साथ साथ अपने माइंड को प्रिपेयर किया क्योंकि सारी चीजें जो हैं हमारी जिंदगी की हमारे माइंड से कंट्रोल होती हैं. एक कहावत कही जाती थी पहले, मन के हारे हार है मन के जीते जीत. इसे आप हमेशा याद रखिए जिंदगी में, मन के हारे हार है मन के जीते जीत. तो अगर आपके मन में आपको लगता है कि आप जीतेंगे, आज नहीं तो कल जीतेंगे, तो आप किसी ना किसी दिन जरूर जीत जाएंगे. हिम्मत नहीं हारनी उस समय. तो मैंने भी ये कोशिश की कि मैं इस बार चढ़ती रहूंगी चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए मेरे सामने. ऐसा नहीं है कि हम डिसीजन नहीं लेंगे सही परिस्थिति के हिसाब से, लेकिन अपने आप को स्ट्रेच कर देंगे. थक जाएंगे तो रुकेंगे नहीं, है ना. स्ट्रेच योर लिमिट्स. तो मैम माउंटेनियरिंग में आप व्हाट इज द प्रिपरेशन, इनको थोड़े से टिप्स भी दो. अगर जैसे ना मतलब अगर ये ट्रैकिंग पे जाए या ग्रुप में जाए तो क्या क्या करना चाहिए इन लोग को. अभी माउंटेनियरिंग के लिए तो थोड़े से छोटे हैं बट ट्रैकिंग तो डेफिनेटली दे कैन डू आफ्टर लॉकडाउन. तो क्या क्या बेसिक होना चाहिए और हाउ मच स्ट्रेंथ डू यू नीड. अगर आप थक गए हो और सपोजिंग पानी नहीं है तो हाउ डू यू नो पैसिफाई योर माइंड. माइंड कंट्रोल्स एवरीथिंग लाइक यू सेड. यस, देखिए एक तो कोई भी काम आपका फाइनल डे पे करने से नहीं होता है. जब फाइनल डे आपको परफॉर्म करना है तो उसकी तैयारी आपको बहुत पहले से करनी पड़ेगी. आप रोज रोज थोड़ी थोड़ी तैयारी कीजिए तो फाइनल डे की तैयारी आपकी अल्टीमेटली अच्छी हो जाएगी. ठीक है. आप ये सोचें कि एग्जाम से एक दिन पहले पढ़ेंगे या ट्रैकिंग पे हम जा रहे हैं तो हम एक महीना पहले एक्सरसाइज शुरू कर देंगे, वो थोड़ी दिक्कत करता है. तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहिए. मेरे एक टीचर ने मुझे बताया था कि आप बूंद बूंद डालते रहिए तो ओशियन बन जाएगा. तो रोज रोज आप ध्यान रखें जो भी काम आप करना चाहते हैं उसमें एक बूंद उसकी तरफ रोज ऐड कर दीजिए. ठीक है. तो मैंने भी ऐसे किया और आप लोग अगर ट्रैकिंग करने के लिए आप बिल्कुल सही हैं इस समय पे. यू ऑल कैन स्टार्ट ट्रैकिंग जैसे ये लॉकडाउन खत्म होता है और ये कोविड स्थिति ठीक होती है. आप उसके लिए बिल्कुल तैयार है. यू आर यंग, यू आर एट द परफेक्ट एज टू स्टार्ट. ठीक है. तो ट्रैकिंग में क्या होगा, आपको लगातार चलना पड़ेगा कुछ समय तक, कुछ घंटे चलना पड़ेगा, एक दो घंटे तो चलना ही पड़ेगा. ठीक है. लेकिन आपको अच्छा लगेगा क्योंकि आप देख रहे होंगे अपने आसपास, आप नेचर के बीच में चल रहे होंगे, आप पहाड़ देख रहे होंगे और आप पेड़ पौधों को देख रहे होंगे, तो आपका माइंड रिफ्रेश रहेगा. लेकिन क्योंकि आपको इतना ज्यादा मूवमेंट करनी है तो आपको उसकी थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. चलने की प्रैक्टिस कीजिए रोज रोज थोड़ा. आप अगर अपने छत पे जा सकते हैं तो छत पे भी चलिए, दौड़िए भागिए, जो कर सकते हैं. आप बच्चे हैं, खूब कुछ भी फिजिकल एक्टिविटी करिए. अभी मैं देख रही थी थोड़े से बच्चे यहाँ पे खड़े होकर डांस कर रहे थे. सो
रियली लाइक दैट, उसमें कोई बुराई नहीं है. मैं पता है क्या करती थी, जब मैं अपने ऑफिस में भी बैठती थी, जैसे सोमालिका बैठी है अभी ना, तो सोमालिका इज सिटिंग ऑन अ चेयर, जैसे ऑफिस की चेयर, ऐसी चेयर पे मैं अपने ऑफिस में बैठती थी और मैं क्या करती थी कि अपने लेग्स को रेज करती रहती थी हमेशा बैठे बैठे. हाँ, तो उससे मेरी एक्टिविटी हो रही है, माय फिजिकल एक्टिविटी इज बीइंग टेकन अप, राइट. तो आप कुछ भी फिजिकल एक्टिविटी करते रहिए, बॉडी को आप जितना यूज करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा. मैम वैसे हिमालयन ट्रैकिंग के लिए जैसे आप गए, तो जनरली लाइक व्हाट इज द राइट एज एंड आल्सो हाउ मच शुड यू लाइक जॉग और वॉक, और मतलब वो एक थोड़ा सा बताएं आप कि कितना... आप जितना जॉग कर सकते हैं उसकी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन अगर आप करना चाहते हैं आप खेलते कूदते रहिए नॉर्मल जैसे खेलते हैं, दौड़ते रहिए, खेलते रहिए, डांस करते रहिए, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी कीजिए, ठीक है. आपकी बॉडी मोशन में रहेगी उतना काफी है. तो आप जितना आप जंप कीजिए, आपके पास स्किपिंग रोप हो सकती है, ज्यादा स्पेस की भी जरूरत नहीं है, आप स्किपिंग कीजिए. स्किपिंग रोप भी नहीं है तो खड़े खड़े एक पॉइंट पे जंप कीजिए, है ना. हाँ, एक ही जगह पे खड़े होकर रनिंग कीजिए, कुछ भी आप कर सकते हैं, या फिर रोल कर सकते हैं, आप रोल कर सकते हैं, अपनी बॉडी में और फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी. दूसरी चीज अगर आप कर सकते हैं, कुछ कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस होती हैं जो योगा में सिखाई जाती हैं, नॉर्मल स्कूल में भी आपको सिखाई होंगी, दे आर ऑल स्ट्रेचिंग प्लस योगा, है ना. वो आप रोज करिए सुबह उठ के, आपको बहुत अच्छा लगेगा, एकदम फ्रेश आपको फीलिंग आएगी. तो इसमें क्या है, आप किसी एजेंसी के साथ भी जा सकते हैं, अगर आपके पेरेंट्स आपको लेकर जा सके बहुत अच्छी बात है, अगर पेरेंट्स अकंपनी नहीं कर सकते हैं आपको ट्रैक्स पर तो एजेंसीज होती हैं. तो आई वुड टेल यू द नेम ऑफ वन एजेंसी हियर, द माउंटेन नाइट्स, ठीक है. आप उसको जाके उनकी वेबसाइट पर देख सकते हैं, द माउंटेन नाइट्स, KNIGHTS, माउंटेन नाइट्स. तो उनकी वेबसाइट पे आप देखेंगे TMKK की पर, तो आपको दिखेंगे बहुत सारे ट्रैक्स हैं, आप उन्हें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, वो ट्रेंड लोग होते हैं और आपकी देखभाल करेंगे उस तरीके से कि आपको कोई दिक्कत नहीं हो ट्रैकिंग करते समय पे. ये सब चीजें हैं थोड़ा सा ध्यान रखने की, जितना आप फिजिकली मूव करेंगे उतना फिट रहेंगे और ट्रैकिंग भी कर पाएंगे और बाकी एक्टिविटीज भी कर पाएंगे. मैम एक बात और पूछनी थी, जैसे कभी ऐसा हुआ लाइक आई वॉज आस्किंग यू कि यू नो डिड यू हैव एनी मोमेंट कि अब तो बस खत्म हो गए, मतलब यू नो लाइक द रोप्स ब्रेक और लाइक वी सी इन मूवीज यू नो कि एकदम से पांव स्लिप हो गया, ऐसा हुआ था आपके साथ, ऑक्सीजन की कमी हुई हो ऊपर, यू ब्रेथलेस, लाइक व्हाट एक्सपीरियंस, व्हाट वाज द हार्डेस्ट एक्सपीरियंस यू हैड, मतलब उस टाइम आपको लगा कि बस अब खत्म हो जाएगा ऐसे वाला. देयर हैव बीन मेनी एक्सपीरियंसेस, जब आप माउंटेन्स पे चढ़ते हैं तो ऐसा कभी कभी हो जाता है, जरूरी नहीं है कि ऐसा हो. हाई अप जब बहुत ज्यादा हाई माउंटेन्स पे जाते हैं तो ऐसा हो जाता है. ट्रैकिंग में जनरली ऐसे ज्यादा कार्यक्रम नहीं होते हैं, तो इसमें डरने की बात नहीं है, ठीक है. लेकिन जब आप ज्यादा ऊंचाई पे जाएंगे जहाँ बहुत स्नो होती है, बहुत ज्यादा ऑल्टीट्यूड होता है, वहां पे कभी कभी ऐसा होता है. तो मेरे साथ क्या हुआ, एक बार कश्मीर में एक माउंटेन है माउंट नून, तो मैं वहां से उतर रही थी, वी वर कमिंग डाउन, और दोपहर का टाइम हो गया था, तो हमने जो रोप फिक्स की थी स्नो के अंदर, वो एक स्नो स्क्रू से रोप फिक्स कर दी, स्नो स्नो वॉल है, स्नो वॉल में एक स्क्रू लगाया रोप के अंदर और स्क्रू को स्नो में हमने गाड़ दिया, तो वो रोप वहां पे फिक्स हो गई. लेकिन क्योंकि धूप निकल आई थी तो स्नो तो पिघल गई उससे, धूप से स्नो पिघलने की वजह से स्क्रू ढीला हो गया, ठीक है. सो व्हेन आई वाज कमिंग डाउन ऑन दैट रोप, वो स्क्रू बाहर आ गया, ओह गॉश, तो आई फेल डाउन. क्या हुआ कि आई जस्ट फेल डाउन, और मुझे याद है अभी भी कि I was just going down suddenly and I could see the sun shining on my head and me falling down. तो ऐसे में क्या होता है, ये वो तो एक माउंटेन पे फॉल थी, है ना. कई बार ऐसी चीजें आई, तो मैंने क्या किया उस समय पे कि when I stopped, then I thought okay now where am I, orientation थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा अपना, where am I saw with respect to the route I had come slightly towards right, so I कलेक्टेड माई सेंसेस, फिर मैंने देखा कि कहीं चोट तो नहीं लगी है मुझे, तो कोई हड्डी तो ब्रेक नहीं हुई है, कुछ नहीं हुआ था. You were alone there, ma'am. There were other teammates, but they were slightly up. हाँ, so we could not communicate also because mountains पे कभी कभी ऐसा होता है. I just gave them a thumbs up. So I just gave them a thumbs up that I'm fine, I can manage. So ऐसी स्थिति में कभी भी आपको पैनिक नहीं होना है.
कभी भी लाइफ में कुछ हो जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए, घर में किसी को चोट लग जाए या कहीं कुछ हो जाए, सबसे पहले तो आपको पैनिक नहीं होना कि ये क्या हो गया। प्लीज प्लीज म्यूट योरसेल्फ, थैंक यू, कि अभी ये क्या हो गया, अब हम क्या करें, कैसा हो जाएगा, कहीं कुछ खराब तो नहीं हो जाएगा। जो हो गया ठीक है, उसके बाद आप ये देखिए कि अब आप क्या कर सकते हैं उस स्थिति को ठीक करने के लिए। तो मैंने भी वैसे ही किया और मैं सीधे होके अपने रूप पे वापस आ गई और फिर से नीचे उतरने लगी। तो आई हैड अ स्कार, थोड़ा सा मेरा स्किन निकल गई थी थाई के पास से, बट आई कुड कम डाउन। ऐसा कई बार माउंटेन्स पे हुआ है, आई वॉज रनिंग, एक माउंटेन ट्रेल रन होती है, जैसे आप प्लेन्स पे रन करते हैं वैसे ही आप माउंटेन्स पे भी रन करते हैं। सो आई वॉज पार्टिसिपेटिंग इन दैट रन और मेरा क्या हुआ, आई स्टम्बल्ड, तो मेरे पैर में ठोकर लगी और मैं गिर गई, और गिरने के बाद में दो रोल लगा ली वहीं पे माउंटेन्स पे। आई वॉज गोइंग डाउन लाइक दिस रनिंग डाउन हिल, और जैसे ही पैर में ठोकर लगी तो एक रोल हुई, फिर दूसरी रोल हुई, एंड आई थॉट सीरियसली आई वॉज लाइक अब तो रोल करते ही नीचे पहुंच जाएंगे, रनिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत जरूरी है ऐसी स्थिति में। सो आई ट्राइड टू पुट एंड आई कुड स्टक इट समवेयर, टेक इट, और उसके बाद वो थर्ड रोल के बाद रुक गए। फिर आई जस्ट गॉट अप एंड आई सॉ कुछ सब ठीक ठाक है पैर में, तो पैर को हिलाया डुलाया थोड़ा सा, स्ट्रेन आ गया था, और उसको ठीक करने के बाद में फिर से दौड़ना शुरू कर दिया। मैम यू डिड नॉट स्टॉप। सबसे मैम एक और, लाइक यू नो इफ यू गो फॉर एन एडवेंचर कैंप, लाइक जैसे आपने माउंट एवरेस्ट क्लाइम किया, तो कैंप्स होते हैं बीच बीच में, जैसे कहीं रेस्टिंग कैंप्स, जैसे आई हैव जस्ट सीन द वीडियोस, तो उसमें मतलब यू हैव टू री, जैसे दो दिन में वहां पहुंचना होता है, ऐसा कुछ होता है? Or how is it like how did your experience go in that way? Mount Everest की बात करें तो वहाँ पे भी हम कैंप लगाते हैं, थोड़े थोड़े altitude पे कैंप लगा लेते हैं। आप कहीं भी जाएंगे ट्रैकिंग करने के लिए, कोई भी माउंटेन क्लाइंब करने के लिए, तो बीच में कैंप लगा लेते हैं, टेंट फिक्स कर लेते हैं, और थोड़ा देर आप चढ़ेंगे, कुछ घंटे चढ़ गए मान लिया, आधा दिन चढ़ने के बाद में आप उस जगह पहुंच जाएंगे जहाँ पे अपना टेंट पिच करेंगे। तो कभी आप खुद करेंगे, कभी जो आपके साथ आपके गाइड्स हो सकते हैं एजेंसी से, वो लोग कर देंगे, और आप वहां पे जाके रुक जाएंगे। फिर आप, आपके पास पूरी शाम होगी अच्छे से एंजॉय करने के लिए, सो यू कैन रोम अराउंड, यू कैन सिट, यू कैन सिट एंड टॉक टू योर फ्रेंड्स, यू कैन सिट एंड ऑब्जर्व द नेचर, क्वाइटनेस, क्योंकि वहां पे बहुत गाड़ियों का शोर नहीं होता है और काफी ज्यादा शांति है। मैम स्काई वुड बी सो ब्यूटीफुल ना, बिल्कुल ब्यूटीफुल स्टार्स। स्काई इज, सी दैट वाज व्हाट आई लाइक द मोस्ट अबाउट बीइंग इन द माउंटेन्स, बिकॉज़ एकदम क्लियर ब्लू स्काई, समटाइम्स क्लाउड्स, एंड इन द नाइट इट इज स्पेक्टेकुलर। रात में वहां बिल्कुल तारों से भरा हुआ आसमान, जितने तारे हमें प्लेन्स में कभी देखने को नहीं मिलते, एकदम आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं कि तारे ही तारे, एंड वो चीजें आपके दिमाग में छप जाती हैं वो सारी साइट्स। तो मैं आपको एडवाइस करूंगी बच्चों, जब भी आप अपनी जिंदगी में कभी जा पाए पहाड़ में, कम से कम एक बार आप जरूर जाइए ट्रैक करने के लिए। आपका पूरा पर्सपेक्टिव बदल जाएगा लाइफ के बारे में, आप बिल्कुल रिफ्रेश हो जाएंगे। अगर आपके दिमाग में कोई भी तरह की टेंशन चल रही होती है, वो सब निकल जाएगी, पूरा कंप्यूटर रिबूट हो जाएगा आपका, और रिफ्रेश होके वापस आएंगे। अगर सपोजिंग कोई बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाए, जैसे 15-16 इयर्स वाले भी हैं आज बच्चे, तो अगर वो जैसे टीम में ट्रैकिंग के लिए जाए और अकेले पड़ जाए जैसे आप पड़ गए थे, तो उनके किट में क्या क्या होना चाहिए? तो उस समय देखिए आपके पास अपने एक्स्ट्रा कपड़े थोड़े जरूर होने चाहिए, वन पेयर ऑफ एक्स्ट्रा क्लोदिंग आप हमेशा अपने बैग में रखे चलें, प्लस आपके पास पानी की बोतल एक हमेशा होनी चाहिए, कोई एक चॉकलेट या कुछ खाने का हमेशा होना चाहिए। सो पीने के लिए, खाने के लिए कपड़े होने चाहिए एक्स्ट्रा बदलने के लिए, प्लस एक छोटी सी मेडिकल किट आप जरूर लेके चलें। और कुछ चीजें हैं माउंटेन्स में जो आपको ध्यान रखनी है, यू हैव टू बी वेरी ऑब्जर्वेटिव, तो आपको ध्यान रखना है कि ट्रैक कैसा है, जब हम आ रहे थे तब कैसा था, या पहली बार जब हम आए थे तब कैसा था, या अगर हम चल रहे हैं तो क्या कहीं ट्रैक्स पे पांव के निशान हैं किसी के, या फिर किसी जानवर के निशान हैं? ओ मैम डिड यू मीट, आई एम आस्किंग ऑल द क्वेश्चंस, बच्चे आई थिंक यू कैन आल्सो स्टार्ट आस्किंग आफ्टर टू। मैम डिड यू,
Did you see अभी तक तो मैंने माउंटेन्स में ऐसे कोई एनिमल नहीं देखे एक्सेप्ट मार्मट मार्मट एक छोटे छोटे जैसे हाँ वो देखे मैम हाउ इज इट लाइक फ्लाइंग अ प्लेन सी आई वाज नॉट अ पायलट I was a controller, लेकिन we were taken into planes also, fighter planes में. तो कभी-कभी एक sortie हमारी होती थी कि familiarization के लिए हमें ले जाते थे. और pilot used to be there with us. हम as a co-pilot बैठ के जाते थे. तो flying a plane is must be a very different kind of an experience because I have sat in fighter planes and I can see the speed is very thrilling. No, आपके पास पूरी पावर होती है आप इतनी ज्यादा स्पीड में अगेंस्ट दी जी जा रहे होते हैं जो ग्रेविटी फोर्स है आप उसके अगेंस्ट ऊपर जा रहे होते हैं इट इज अ वेरी एम्पावरिंग एक्सपीरियंस टू फ्लाई इन अ जेट प्लेन तो अगर आप बनना चाहते हैं पायलट आई वुड से यस वर्क हार्ड इट इज अ ब्यूटिफुल फीलिंग टू बी अ पायलट सो त्रिशा वॉन्ट्स टू आस्क समथिंग yes ma'am like when you're trekking like in Himalaya at a point when you said you were about to fall down you didn't you feel like negative ki agar main gir jaungi to kya aayega or didn't you feel scared ki agar gir jaungi kya aayega yahan pe kaise rahungi main if the rope like cuts in half सी होता क्या है डर तो सबको लगता है ना तो अगर कोई ये कहे कि हमें डर नहीं लगता चोट लगने से या डेथ से तो वो गलत होगा डर तो मुझे लगता है लेकिन जब भी कुछ ऐसा होता है मैं गिर जाती हूँ या कुछ गलत हो गया तो मुझे लगता है नाउ दिस हैज ऑलरेडी हैपेंड इसको तो मैं वापस नहीं कर सकती हूँ ना तो मैं क्या कर सकती हूँ आगे वो है कि अब जो भी हो चुका है फर्स्ट सी व्हाट इज द डैमेज डन सेकेंड Now see what can be done further to save, prevent further damage. तो हमेशा आपको यही चीज देखनी है डरना नहीं है जो हो गया वो तो हो गया आगे हमें क्या करना है सिर्फ उस पर फोकस कीजिए होने के बाद चोट लग गई ब्लड निकल आया तो क्या हुआ ब्लड निकलना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है रुक भी जाएगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी चोट लग जाती है उसके बावजूद वो फिर से ठीक हो जाते हैं How many of you have seen Laksh movie Hrithik Roshan ki? I don't know. It was a long time back. I was young, but बच्चों को बहुत impress की थी वो movie. You know, they all wanted to be in military that time. So you have to build a presence of mind, जैसे मैम बोल रही है ना, वो बहुत जरूरी है. अच्छा, who wants to ask next question? Varnika, yes. Can I, ma'am? Sorry, Varnika. Oh yeah, she's raising. I'm just seeing the hands raised. Varnika, you can ask. I'll ask. Yes, ma'am. Ma'am, I wanted to ask, ma'am, that have you decided from the childhood only that you have to become a mountaineer or go in air force? नहीं, ये childhood में अगर मैं कहूँ कि बिल्कुल जब मैं बच्ची थी teen 10 year 12 year या आपके age के 12 नहीं तब मुझे नहीं पता था कि मैं फौज में जाऊंगी या मैं माउंटेनियरिंग करूंगी लेकिन जब मैं थोड़ी सी बड़ी हुई थी ग्रेजुएशन में तो Then I thought that yes, मैंने NCC लिया था अगर आपके स्कूल में NCC हो so I would advise you, आप NCC लीजिए और उससे आपकी पूरी पर्सनैलिटी पॉजिटिवली ट्रांसफॉर्म हो जाएगी थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ती है लेकिन आपको आगे जाके कोई दिक्कत लाइफ में नहीं होगी यू विल बी अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग पर्सन ठीक है तो वो मैंने बाद में जाके डिसाइड किया रौनक I'll ask, ma'am, how are your parents? डांट पिटती थी आपको नहीं मुझे बहुत ज्यादा डांट कभी नहीं पड़ी बिकॉज मैं पढ़ने में हमेशा अच्छी थी तो अपनी पढ़ाई बहुत ध्यान से टाइम से कर लिया करती थी मार्क्स वगैरह ठीक आ जाते थे उसके अलावा भी घर में ऐसा कुछ डांट नहीं पड़ी ज्यादा सपोर्ट था मतलब पेरेंटल सपोर्ट था कि यू बी व्हाट यू वांट टू बी यस देखिए कभी कभी ऐसा हो सकता है कि आप कुछ और करना चाहते हैं पेरेंट्स कुछ और कहते हैं तो ऐसे में आपको अपने पेरेंट्स की बात भी ध्यान से सुननी चाहिए कि वो क्यों कह रहे हैं अगर आपका कोई पॉइंट है तो आपको भी उनको बताना चाहिए कि आपको अलग चीज क्यों समझ में आ रही है लॉजिकल ये लॉजिक से बात करनी चाहिए गुस्सा नहीं होना है पहली बात तो पेरेंट्स कुछ कह रहे हैं आप उनकी बात भी सुनिए अपनी बात भी रखिए एंड देन डिसाइड व्हाट इज टू बी डन हां रौनक इज रेजिंग हिज हैंड फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम बताइए मैम यू पिक अप नाउ या रौनक कम ऑन
Ma'am, I am from the mountains village named Garhwal, which is in Uttarakhand. Mm-hmm. So I walk there and there's I scared of height. उसको कैसे सॉल्व करें मैम? बच्चे अपने अपने ना डर शेयर कर रहे हैं, ठीक है? देखिए हाइट से बच्चे आप चलते चलते तो नहीं गिर जाएंगे, है ना? किसी भी चीज से डर लगता है, आप देखिए उसको डर क्यों लग रहा है, आपको लग रहा है कि आप गिर जाएंगे वहां से, ऐसा नहीं होता है, है ना? तो कुछ भी चीज जब तक आप वो स्टेप नहीं लेंगे तब तक तो आप नहीं गिर पाएंगे वहां पर, इसलिए वो डर अपने मन से निकाल दीजिए, है ना? कुछ लोग तो है जो कि पहाड़ पे से बेस जंपिंग करते हैं, तो एक विंग सूट आता है, विंग सूट लगा के कूद जाते हैं पहाड़ से नीचे एंड दे फ्लाई, है ना? हाँ, तो इसलिए आप ना डर, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। देखिए जब तक हमें कोई चोट नहीं लगनी है तब तक नहीं लगेगी, है ना? और जब लगनी होती है आप अपने घर की छत पे खड़े होंगे तो भी लग जाएगी, इसलिए चोट लगने से डरने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, आपको प्रिकॉशन लेना चाहिए, है ना? प्रिकॉशन तो लेना चाहिए, लेकिन डरना नहीं चाहिए। So I just had a query that what is the difference like technically and in the experience in a fighter plane and a normal plane? ये fighter plane की speed बहुत ज्यादा होती है normal plane की अपेक्षा। तो आप जब फाइटर प्लेन चला रहे हैं तो आपको डिफरेंट स्किल्स चाहिए, क्योंकि वो एक अलग तरह का प्लेन है, उसमें फ्यूल की भी थोड़ी सी लिमिटेशन होती है। जो ट्रांसपोर्ट प्लेन आप देखते हैं जनरली, जैसे एयर इंडिया के हो गए या फिर इंडिगो के हो गए, ये जो ट्रांसपोर्ट प्लेन्स हैं इसमें फ्यूल कैपेसिटी ज्यादा है। इसका मतलब अगर इमरजेंसी हो गई कहीं पे और उनको होल्ड करना पड़ा एयर में तो वो ज्यादा समय तक एयर में रह सकते हैं, लेकिन फाइटर प्लेन के पास ये ज्यादा कैपेसिटी नहीं है। उनका फ्यूल लिमिटेड होता है क्योंकि उनको और ज्यादा ऊपर जाना है, ज्यादा स्पीड से चलना है, तो वो थोड़ा कम फ्यूल लेके चलते हैं। तो वो ज्यादा देर तक इमरजेंसी होने पे आसमान में वेट नहीं कर सकते हैं ट्रांसपोर्ट प्लेन की तरह। प्लस स्पीड इतनी है, इतने सारे कंट्रोल्स, उनके फंक्शंस डिफरेंट हैं। फाइटर प्लेन्स बने हैं फाइट करने के लिए, है ना? बेसिकली बॉम्ब गिराना पड़ जाए तो वो, दुश्मन का जहाज आ जाए तो उसको अगर अटैक करना पड़े वो, और ट्रांसपोर्ट प्लेन जो बने हैं सिविल के वो बने हैं ह्यूमन बीइंग्स को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने के लिए। तो दोनों का फंक्शन अलग है, दोनों की कंट्रोल्स अलग हैं, स्पीड अलग है, फ्यूल कैपेसिटी अलग है। मैम, सो व्हाट इज द डिफरेंस इन द एल्टीट्यूड ऑफ बोथ ऑफ द प्लेन्स? एल्टीट्यूड में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है, तो दैट डिपेंड्स अपॉन द एक्टिविटी दैट यू आर अंडरटेकिंग। तो ज्यादा ऑल्टीट्यूड में डिफरेंस नहीं आ सकता है, सिर्फ उनकी स्पीड में ज्यादा डिफरेंस रहता है। ओके, थैंक यू। प्रिया, यू वांट टू आस्क समथिंग क्विकली? या, आई जस्ट वांटेड टू आस्क दैट लेटली आई फील आई एम नॉट वेरी ऑब्जर्वेंट और आई हैव बीन लॉट क्लम्सी, सो आई जस्ट वांट टू डू, आई मीन आई कीप हिटिंग माय सेल्फ समहाउ, सो आई वांट टू डू समथिंग अबाउट इट एंड आई थॉट मे बी आस्किंग मैम माइट हेल्प। देखिए सबसे पहले क्या होता है ना, कभी कभी ऐसे मेरे दिन भी जाते हैं कि जब मुझे बिल्कुल कुछ भी करने का मन ही नहीं करता है, लेकिन मैंने ये अपने साथ में देखा है कि जिस दिन मैं सुबह टाइम से उठती हूँ और जिस दिन मैं सुबह उठ के सबसे पहले एक्सरसाइज करती हूँ, थोड़ा स्ट्रेचिंग, थोड़ा ऊपर जाके छत पे आसपास देखना, पेड़ पौधों को देखना, तो मुझे ज्यादा एनर्जी मिलती है अपने आप को। आप देखेंगे एक्सरसाइज करने से आपको एनर्जी आती है बॉडी में, क्योंकि आप स्ट्रेचिंग करेंगे। देखिए हमारी बॉडी में बहुत ज्यादा एनर्जी स्टोर्ड है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि हम एक पावर हाउस हैं, हमारे अंदर इलेक्ट्रिसिटी है, पावर है, एनर्जी है। तो अगर आप सुबह उठ के आप देखिएगा, कोशिश करके कल से सुबह उठ के ये ऐसे ऊपर हाथ करके ना, जो स्ट्रेचिंग होती है ताड़ासन, पूरा, हाँ, रेज योर हैंड्स एंड स्टैंड ऑन योर टोज, बिल्कुल, एंड स्ट्रेचफुली, उसको करने से ही आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा। उससे करने के बाद आपको थोड़ा फ्रेश फील होगा, है ना? उसके बाद आप थोड़ा सा बाहर जाइए। देखिए एक तो सुबह सुबह उठ के फोन नहीं देखना है, आजकल बच्चे करते हैं कि सुबह सुबह उठ के फोन देखने लग जाते हैं, फोन को थोड़ा बाद में देखिए। दिस इज व्हाट आई आल्सो डू, 9 बजे 10 बजे, लेकिन सुबह का टाइम अपने लिए रखिए। सुबह अगर आपकी अच्छी शुरू हुई तो आपका पूरा दिन बेहतर जाएगा।
लेकिन अगर सुबह ही आप में लिथार्जिक हो गए, बेड पे से उठने का मन ही नहीं कर रहा है, देखिए बेड पे से उठने का मन किसी का नहीं करता है, लेकिन वो आपको करना चाहिए क्योंकि वो आपके लिए अच्छा है। एक बार अगर आपने वो आलस त्याग दिया और आप सुबह उठ गए और आपने स्ट्रेचिंग की प्लस आपने थोड़ी बहुत एक्सरसाइज की और आपने छत पे जाके या कहीं पे भी जाके बाहर आसपास थोड़ा देखा पेड़ पौधों को, आपको अपने आप वो फ्रेशनेस अपने अंदर फील हो जाएगी। या वन मोर थिंग आई वुड लाइक टू ऐड, बहुत सारे बच्चे, मैं भी बहुत क्लमजी होती थी, कोई केमिस्ट्री लैब में चली जाऊं मैं तो टेस्ट ट्यूब फोड़े बिना बाहर निकलती नहीं थी। अभी भी मैं चाय छानती हूं ना, वो चाय गिरती ही है। तो इट्स ओके टू बी क्लमजी एट टाइम्स, इट्स ओके। अरे मुझे आप, मैं क्या करती हूं मैं बताती हूं। Like whenever I walk around in my house, so generally I strike something or else, you know, कभी कभी मैं stumble हो जाती हूँ किसी चीज़ से, जैसे मेज का कोना होगा, तो everybody would walk around nicely, और वो कोना मेरे कपड़ों में लग जाएगा। It is okay, sometimes it happens. Also, it's okay. Ma'am, I was just asking that if. So Malika, you are muted. Muted, beta. We can go to Pavni. Ma'am, I was just saying that if I want to join Air Force in the future, then what should I do? And another question that if I want to be a fighter pilot, I join Air Force, then what extra should I do? सबसे पहले तो आप अपनी पढ़ाई कीजिए और PCS एक होता है ना, जैसे physics, chemistry, math. आप तो थोड़ा education की stream change हो गई है with the new education policy. पर आप उसमें देखिएगा कि क्या क्या रिक्वायरमेंट होती हैं, सब्जेक्ट्स की क्या रिक्वायरमेंट है। अभी तक तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है, वो आपके पास होना चाहिए अगर आप फाइटर पायलट बनना चाहते हैं। तो आप अपनी पढ़ाई अकॉर्डिंगली कीजिएगा, उसके साथ साथ आप देखिएगा कि टेस्ट कौन कौन से होते हैं। एयरफोर्स में जाने के लिए एक टेस्ट होता है SSC, सर्विस सिलेक्शन बोर्ड, है ना, उसके बारे में आप नेट पे ढूंढिए सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में क्या क्या पूछा जाता है। तो अभी तो आप बहुत छोटे हैं, अभी तो आप सबसे पहले अच्छे से अपनी पढ़ाई कीजिए। जब आप थोड़े और बड़े हो जाएंगे तब आप देखिएगा इसके विषय में कि सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में कैसे एग्जाम्स होते हैं। So I am so glad, Sumalika, that you at least thought that you will become something. That's really important. Yes, she will become. She will, as I can see her. होना चाहिए कि मुझे कहाँ अच्छा लग रहा है, बस इतना सा। कोई कोई मेरे को नहीं पता था मैं क्या बनूंगी, मतलब लेटर स्टेज में, जैसे मैम बोल रही है 10-12 साल में नहीं आइडिया होता, मस्ती में लगे होते हैं। सो इट्स ओके। विश्वदीप, यू वुड आस्क, अच्छा सॉरी, पवनी वुड लाइक टू आस्क समथिंग। यस, म्यूट म्यूट बेटा, अनम्यूट योरसेल्फ। या बाय द टाइम पवनी अनम्यूट्स, आई विल आस्क विश्वदीप। यस मैम, आई वांटेड टू आस्क। हेलो मैम, two minutes, hold on, he's just finished. Okay. Ma'am, I wanted to ask that what is your squadron's name and what fighter jet you use? See, I was not a fighter pilot. So basically, क्या होता है? Air Force में एक fighter stream होती है, मतलब fighter pilots होते, pilot होते हैं, और दूसरा pilots को support करने के लिए ground पे भी लोग होते हैं, क्योंकि pilots अपने आप से सिर्फ plane लेके fly नहीं कर सकते हैं, उन्हें बहुत ज्यादा support की जरूरत भी पड़ती है, जो कि ग्राउंड सपोर्ट ऑफिसर्स काम करते हैं और बाकी एयरमैन काम करते हैं। तो एक तो हो गया पायलट, लेकिन पायलट को अपना जहाज भी चाहिए, जहाज की मेंटेनेंस भी चाहिए। मेंटेनेंस करने के लिए अलग से ब्रांच होती है, मेंटेनेंस ब्रांच। और जब बहुत सारे प्लेन्स एक साथ उड़ रहे हैं आसमान में, तो आप सबको तो नहीं देख सकते हैं। अब किसी को ऊपर जाना है, किसी को नीचे उतरना है, कोई साइड में जा रहा है, कोई दूसरी अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, इतने सारे प्लेन्स आपस में एक जहाज एक ही आसमान में उड़ रहे हैं, तो टक्कर होने की भी तो अब गुंजाइश हो सकती है, पॉसिबिलिटी है कि कोलाइड हो जाएंगे एक दूसरे में। तो उस कोलिजन को रोकने के लिए एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स होते हैं, ठीक है, तो उनके पास सारा डेटा रहता है कि कौन कौन से जहाज आसमान में इस समय है आपके पास, आपके एयर स्पेस में कहाँ कहाँ पे है, ये कहाँ कहाँ पे है, किस किस ऑल्टीट्यूड में। इट इज लाइक गेम, जैसे आप वीडियो गेम्स खेलते हैं, मेनी प्लेन्स से। मालिया, आप अपना कमरे को एक एयर स्पेस माने, ठीक है, तो उसने कमरे में अगर आपके 10 प्लेन उड़ रहे हो, किसी को नीचे आना है, किसी को ऊपर जाना है, किसी को लेफ्ट, किसी को राइट, ठीक है, तो हो सकता है आपस में टक्कर हो जाए। नाउ यू आर फ्लाइंग, फ्लाइंग के साथ साथ आप ध्यान नहीं रख सकते कि मेरे नीचे कौन दूसरा जहाज है, ऊपर कौन सा जहाज है, किसको उतरना है, किसको चढ़ना है। दिस वर्क of preventing a collision between different aircraft is done by air traffic controllers. तो ये specialized काम होता है और मेरा काम यही था।
So I was an air traffic. Used to wear mask. Yes, yes. तो आप लोगों ने देखा होगा जब कभी आप जाएंगे किसी एयरपोर्ट पे, एक बहुत बड़ा सा टार होता है ग्लास का, है ना, और उसके ऊपर एक ग्लास की स्ट्रक्चर बननी होती है, ऊंचा सा होता है सबसे ज्यादा वो, yes, वहां पे एयर ट्रैफिक कंट्रोल टार होता है, yes, उसमें, yes, so that was my work in Indian Air Force. Pavni, now you can go. Come on, we'll be quick now. Ma'am को भी टाइम नहीं है, she has to go, okay? Ma'am. Yes, ma'am. First of all, hello, ma'am. Ma'am, I want to ask that, ma'am, जब आप पहली बार प्लेन में या माउंटेन जेट में बैठे थे, तो आपको आपका क्या रिएक्शन था? What was your reaction? You were anxious or what? I was excited. You know, पहली बार कब हुआ था ये? I was in the training. तो हमारी जब मिलिट्री ट्रेनिंग चल रही थी, तो उस समय पे हमें एक सॉर्टी पे ले जाया गया जहाज में familiarize करने के लिए. So I was really excited as to what is going to happen now, how would it feel, है ना, और अच्छा लगा. तो कुछ लोगों को vomiting भी हो सकती है, क्योंकि जब आप fighter plane में जाते हैं तो you're just going very fast against the gravity. But मुझे vomiting नहीं हुई. So I was really excited. Now sometimes I have felt a lot of things depend on your mind. अगर आप किसी चीज को डर के साथ approach करते हैं तो वो ज्यादा अच्छी नहीं हो पाती है. लेकिन अगर आप एक्साइटमेंट के साथ अप्रोच करते हैं कि लेट्स सी व्हाट हैपेंस, तो अगर आप गिर भी जाते हैं ना तो आपको लगता है ओ ऐसा भी हो सकता था. ओके राहिल नेक्स्ट. यस मैम. मैम आई जस्ट हैव अ कपल ऑफ क्वेश्चंस फॉर यू, लाइक द लाइक फर्स्टली. बोलो. यस सो फर्स्टली आई वांट टू आस्क लाइक व्हाट वाज योर इंस्पिरेशन टू जॉइन द एयरफोर्स, लाइक टू जॉइन द कंट्रोल थिंग. So what was the inspiration? And secondly, like, were you kind of teacher's pet? So, like, as you told that you were good in studies, like just two things. Okay. So inspiration, to dekho, sky thi meri inspiration. Because as I told you that as a kid, I would always go up and look at the sky. So sky mujhe lagta hai ki bahut limitless hai, vast hai. Aur insaan ko aise hi hona chahiye apni thinking mein. No, hume kabhi nahi soch ki hum limited roop se sochein. हम इस दुनिया में जो काम करना चाहते हैं वो पॉसिबल है, और बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हमारे सामने हैं. तो स्काई मुझे हमेशा फैसिनेट करता है. मैंने चीज आपने टीचर कैसे थे मेरे, सो आई हैव बीन ब्लेस्ड. एक्टिविटी ऑडिबल नहीं है मैम. आई थिंक शी इज हैविंग सम प्रॉब्लम विद द नेट. Since I was also good in studies as well as extracurricular activities, so my teachers always liked me and I was quite respectful towards them. So mere khayal se mera relationship apne teachers ke sath bada acha tha. Okay, great. Pratham, come on next. Yes. Ma'am, can I now? Haan, sorry. Haan, yes. Kaun reh gaya tha? Ma'am, Stuti. Haan, Stuti, come on, yes. Man, as a mountaineer, what is most important, being mentally stubborn or having strong build or athletic fit body? And as a mountaineer, how can we contribute for the betterment of nature? Okay, that's great. Question. So, I was coming to that. Yeah. Mm-hmm. See, dono combination chahiye hamein. Hamein physical fitness bhi chahiye. क्योंकि बिना फिजिकल फिट हुए आप इतना ज्यादा अपनी बॉडी को स्ट्रेच नहीं कर सकते हैं, है ना. लेकिन उसके साथ साथ हमें मेंटल टफनेस भी चाहिए. तो दोनों ही चीजों पे आपको काम करने की जरूरत पड़ेगी. फिजिकल फिटनेस आपको आएगी जब आप लगातार उसको अपना डेली रूटीन बनाकर काम करेंगे उसके ऊपर. तो अगर आप रोज रोज वॉक करेंगे, रन करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, तो आपकी बॉडी फिट हो जाएगी. लेकिन मुझे लगता है कि बॉडी के फिट होने से ज्यादा आपके माइंड को टफ होने की जरूरत है. क्योंकि जब आपकी बॉडी थक जाएगी एक पॉइंट पर जाकर, देन योर माइंड कैन पुश योर बॉडी. वेरी नाइस. मैम, नाउ कैन त्रिशा आस्क समथिंग? मैम, कैन आई आल्सो? मैम, मालिका कैन आस्क समथिंग? ओके. अरुणिमा, कैन यू आस्क क्विकली? या. यस. सो आई वांटेड टू आस्क दैट व्हेन द फर्स्ट टाइम यू क्लाइम्ड, डिड यू गेट अ फ्रॉस्ट बाइट? फर्स्ट टाइम में मुझे फ्रॉस्टबाइट नहीं हुआ था, लेकिन मुझे सेकेंड टाइम पे एवरेस्ट में फ्रॉस्टबाइट हुआ था.
तो फ्रॉस्ट बाइट जर्नी क्या होता है बच्चों कि जब आप बहुत ज्यादा ऊंचाई पे होते हैं, ज्यादा ठंड होती है, तो आपकी बॉडी सर्वाइव करने के लिए स्ट्रगल करने लगती है। तो उस समय पे ज्यादातर आपका ब्लड एंड ऑक्सीजन आपके मेन बॉडी पार्ट्स को जाने लगता है, और आपके जो दूर दूर के पार्ट्स होते हैं जैसे कि आपके फिंगर टिप्स हो गए, नोज हो गई, टोज हो गए, वो सबको थोड़ी कम ऑक्सीजन और थोड़ा कम ब्लड मिलने लगता है। और बहुत समय तक जब आप ऐसे ही रहते हैं तो आपकी सेल्स जो हैं वो धीरे धीरे डाई होने लगती हैं। सो हाउ डिड यू प्रिवेंट इट? या सी देयर आर एंटी फ्रॉस्टबाइट मेडिसिंस बट दे डू नॉट ऑलवेज प्रिवेंट इट, दे कैन यू नो दे कैन डिमिनिश इट टू सर्टेन एक्सटेंट। तो मैंने वो पिल ली थी, लेकिन उसके बावजूद जब आप इतने इनहॉस्पिटेबल कंडीशंस में होते हैं तो योर बॉडी रिएक्ट्स इन अ वेरी डिफरेंट फैशन। सो आई गॉट फ्रॉस्टबाइट और उसके बाद मुझे 3 महीने हॉस्पिटल में रहना पड़ा। जब मैं वापस आई मेरे टोज की कंडीशन काफी बुरी हो गई थी, लेकिन मैं आपको यहाँ ये बताना चाहूंगी कि उसके बावजूद डॉक्टर्स कहते थे कि मेरे टोज एम्पूटेट हो जाएंगे, लेकिन आपको पता है कि मैं सोचती थी कि मैं दौड़ूंगी और मैं हमेशा अपने ड्रीम्स में दौड़ा करती थी। और उसके बाद मैंने 17 एक्सपेडिशंस ट्रैकिंग प्लस माउंटेनियरिंग और की उस इंजरी के बाद। ओह नाइस, दिस इट्स ऑल इन योर माइंड बेटा, इट्स ऑल एंड टुडे माय ट्रिशा आस्क्ड समथिंग। मैम ट्रिशा वेयर इज ट्रिशा? समवनस या ओके Okay, ma'am, I wanted to ask, like, has this ever happened when you were going on a trek and then you were thinking, like, okay, something bad, we read the weather report, something bad could happen here, but it all went perfect and, like, there was still a little time you to reach to the top, and then in that small time when you were expecting nothing to get wrong, so then something, like, unexpected happened. Yes, it happens. It happens all the time in life. Not only on mountains, but in general also. तो एक बार ऐसा हुआ था, हम लोग चढ़ रहे थे माउंट कामेट, और माउंट कामेट 25,000 फीट की हाइट पे है। तो हमारा बिल्कुल लास्ट क्लाइंब बच गया था, लास्ट टू लास्ट, सेकेंड लास्ट क्लाइंब बच गया था। सिर्फ एक दिन और चढ़ना था और एक रात और चढ़ना था, बाकी सब चढ़ चुके थे। तो उसके बाद में अगले दिन we were expecting to go up. And we were really excited that everything is going fine. Now we will be able to climb it to the top. But weather turned bad. और उसके बाद हमें वहाँ से नीचे आना पड़ा। तो ऐसे moments भी आ जाते हैं। Mountains पे तो अक्सर आ ही जाते हैं। Ma'am, this is so Malika. I had a question. I had two questions actually. If one joins Air Force, then do they need to travel all the time? See, do you like traveling? Malika? Yes, ma'am, I really. Yes, so you will have a lot of opportunity to travel when you join forces. So don't worry about that. I joined forces because I loved traveling. That was also one reason why I joined it, and I got ample opportunities to travel. Okay. And my second question is that have you written any book on Air Force? Because I heard that you're an author, and please share the book's name. I really like to read it. Okay. अभी तक तो I have not written a book on Air Force, but I have written a book on mountaineering, and this book is under publication. कुछ articles हैं मेरे लिखे हुए, वो net पे पड़े हुए हैं. I would send those articles and short stories to your ma'am. Absolutely, ma'am. Thank you. Stay connected. Don't worry. Okay, I have your email IDs. Any questions you want to ask, even after the session, you can do it. I'll pass it on to her. Pratham, quickly. Yes, Pratham. Yes, ma'am. Yeah. As Malshiri ma'am told that you have climbed that mountain, active volcano in Iran. So did you got scared when you climbed that active volcano? And actually, क्या होता है जब भी मैं कोई mountain climb करने जाती हूँ शुरू शुरू में, तो मुझे बहुत apprehension होता है कि मैं चढ़ पाऊंगी या नहीं। काफी ज्यादा preparation करने के बाद भी शुरू में ऐसी feeling आती है whether I will be able to climb. लेकिन दैट फीलिंग डज नॉट स्टॉप मी फ्रॉम गोइंग फर्दर एंड ट्राइंग इट ना। तो जब मैं ये दामावंद, इसका नाम है दामावंद, ईरान में है, एशियाज हाईएस्ट वोल्केनो, सो व्हेन आई वेंट टू क्लाइंब इट, तब भी मुझे ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कैसा होगा, है ना। आई हैड नॉट क्लाइंब्ड अ वोल्केनो टिल देन, एंड वोल्केनो वॉज टोटली डिफरेंट एक्सपीरियंस बिकॉज उसमें से सल्फर निकल रहा था पीक के पास से, एंड दैट मेड द क्लाइंब इवन मोर चैलेंजिंग बिकॉज वैसे ही थोड़ा ऑक्सीजन की कमी हो जाती है ब्लड, बट इफ सल्फर इज ऑल्सो कमिंग अलॉन्ग इन योर ब्रेथ
then it is much more difficult. लेकिन कभी भी जब आपको डर लगे या apprehension हो, आप uncertain हो कि ये कर पाएंगे हम काम या नहीं कर पाएंगे, तो कोशिश पूरी कीजिए. उसके बाद whatever happens is all right. Right. So who is next? Ma'am, can you give me your contact details and your email ID? You can mail me. Okay? Okay, so Malika, you can mail me. I'll Ma'am, I don't even have your email ID or anything. You can have my email ID. I'll tell you all. I'm going to write it here. Just a little chat. Yeah, I'm going to write it publicly so you can stay in touch, right? I will give you all my accounts. You can stay in touch on Instagram, Facebook, if you guys are there, and email ID also. So better would be Instagram. You can follow me there. Just a minute. Ma'am? Yeah. Ma'am, I should be wake up at 5 a.m. and went for a walk, do sprinting with my parents. Yeah. Do exercises. But in lockdown, as everything is closed, so I went up on terrace of my building and walked there, do exercises. And the medals you are seeing behind me are the medals which I won in different events of athletics, basketball, and other competitions. Wow, wonderful. So keep it up. Keep it up. And that's really wonderful. Who else wants to ask? Swati Shah? I have written it down. I suppose you guys got it. Instagram? Ma'am, email ID, please. Email ID, I'm writing. Yeah. Good evening, ma'am. Yes, good evening. Ma'am, I'm Swati. I wanted to ask, as you said, you were in NCC when you were in school. So did you write the C certificate examination? Yes, I got my C certificate. No. Okay, ma'am. So, ma'am, can you tell when can I write the B and C certificate examination? I have written A certificate examination. Yeah, you are in which standard? Ma'am, currently I'm in 10th. We don't have NCC in 10th. I completed 8th and 9th with NCC. And so I have written A certificate. You can join a college which has NCC. And there you can write your B certificate as well as C certificate examinations. So don't worry about it. You are in 10th. But in graduation also you can do, because I did my NCC during graduation. Great. Okay, ma'am. Okay. So, ma'am, can you tell what kind of questions come for the B and C certificate examinations related to what? Sorry, say again your question. He's asking what kind of questions come. So, Bira, there's been a lot of change in BNC? Yeah. Questions, just a minute. Question C, whatever you would study, your classes would be there, and whatever your instructors teach you, the questions are going to come from there only. So they would teach you medical, I suppose, first aid, as well as firing they will teach you, map reading they will teach you. So out of all these questions, I think you will get your questions in the test also. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, who next now? Last question I'm taking, Varnika. Varnika and Vineet, bahut der se haath upar kiye hain. Vineet, yes, I'll ask you first. Your number. See, children, you can follow me on my page. See, it might not be possible for me to reply to all of your questions, either on mail. I would try to, because I have a lot of mails coming in each day. But I have written my email also. Okay, just a minute. Ma'am, I'll send it to you, to everyone. But it would be better if you guys follow me on Facebook or Instagram if you're there. Facebook page. You found me there. Okay. See, she's written email ID. Take a screenshot of this. Okay? She's written her email ID. Any questions? It would be better if you follow me on my Facebook. That is Tulika Rani again. You just write it. TOOLIKA Tulika space RANI Rani. Right? And on Instagram also, I'm there. So if you follow me, you will keep on getting notifications from me, whatever I'm doing. You can write to me there also in a message. Absolutely. And that would be better. Right? So yeah. Vineet, you want to ask something? Last question? Yeah. How to prevent laziness and distractions?
sorry? From the study. How to prevent laziness and distraction from studies? How to prevent laziness and distraction? See, आपको पता होना चाहिए कि आपको अभी आराम करना है और आगे मुश्किल में रहना है लाइफ में, या फिर अभी थोड़ा मेहनत करनी है और आगे आराम से रहना है, है ना? तो देखिए, कभी कभी काम करने का मन नहीं करता है, बट स्टिल यू मस्ट डू इट, बिकॉज काम करने के बाद ही आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगा. बिना मेहनत के इस दुनिया में कोई भी काम पॉसिबल नहीं है, ठीक है? तो मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी. Thank you, ma'am. You can take your the screenshots of whatever she is writing. I'm scrolling it. Email mil gaya ma'am. Can I ask something? Yeah, last question now. Now she needs to go really. Haan, kaun puch raha hai, batao. Ma'am, can I ask? Tamanna, come on. Yeah. Puchho Tamanna. Yes. Yes, ma'am. Tilika ma'am, how did you overcome the fear of something will happen to me and I'll fall, or happen to me, I'll get injured or something like that. Tamanna, कभी कभी आपको कुछ books पढ़नी चाहिए और लोगों की life के बारे में जानना चाहिए कि बहुत सारे लोगों को चोट लग जाती है फिर वो ठीक हो जाते हैं. तो चोट लगना या कुछ और हो जाना, गिरना, fail हो जाना for that matter, is natural. It happens to everybody. लेकिन अगर हम उसके डर की वजह से काम नहीं करेंगे तब तो हम कहीं भी नहीं पहुंच पाएंगे. तो आप ये सोचिए कि जब आप कभी कभी नॉर्मल बैठे होते हैं, अपने घर में भी चल रहे होते हैं, आपको चोट लग जाती है, राइट? तो जब चोट लगनी है तो लग जाएगी, नहीं लगनी है तो कहीं भी नहीं लगेगी. इसलिए उस डर की वजह से आप काम करना मत छोड़िए. तो अभी नाउ आई सपोज आई वुड रिक्वायर टू गो. Thank you so much, because I have another interview at 7:30. Give a nice thumbs up to her and we'll go now. Say bye to her. Another salute. Thank you so much, ma'am. My God bless you all. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Thank you so much. Bye, ma'am. Thank you so much. Next week, next week, club, guys. Bye, ma'am. Bye. Bye, ma'am. Bye, and God bless you. Keep working hard. बच्चों, हार्ड वर्क का इस दुनिया में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है. आप मेहनत करेंगे वो हमेशा काम आएगी. आज नहीं आएगी तो कल आएगी, बट कीप वर्किंग हार्ड. सो दैट वुड बी माय ओनली मैसेज. रिमेन पॉजिटिव एंड हार्ड वर्क. चलो, बाय बाय.